thank की लोक कलाओं की झांकी में हमने भगवत भक्ति के कुछ नमूने देखे आज भी हम ऐसे ही नाम स्मरण के कुछ विभिन्न रूप देखेंगे आषाढ़ और कार्तिक मासों में एकादशी के दिन पंढरपुर में भगवान के भक्त जनों का मेला होता है सिर्फ महाराष्ट्र के नहीं परंतु पूरे भारत वर्ष से भगवान विठल के भक्तों की कतारें पंढरपुर की दिशा में बढ़ती हैं हर गांव हर कस्बे हर शहर से भक्तजनों की टोलियां पैदल ही पंडरपुर की ओर चल पड़ती हैं हर टोली के साथ पालखी में भगवान विट्ठल की तस्वीर या प्रतिमा होती है टोली का हर सदस्य जो वारकरी कहलाता है हाथ में भगवत भक्ति का गिरुआ झंडा लिए होता है और भगवान विट्ठल के नाम का जय घोष करते हुए ये टोली जिसे दिंडी कहते हैं चंद्रभागा नदी के तट पर आ पहुंचती प्याला घेतला ज्ञानाचा तोच अंगृता खरे जाण गोखाण, क्रोध पाखरे जाण गोंडा घेतला ज्ञानाचा करीतसे जागरण केशवदास म्हणे संतांचा, केशवदास म्हणे संतांचा, म्हणे में गडरियों को धनगर कहते हैं ये लोग गांव की सीमा पर अपनी भेड़ों के साथ बस्ती बनाए रहते हैं इनके नृत्य और गायन की अपनी एक अलग परंपरा होती है फुरसत के क्षणों में दूर जंगलों में नीले आसमान के नीचे ढोल और मंजिरों के स्वरों में खोए ये लोग हाथ में रुमाल लिए नाचते और गाते हैं नृत्य शुरू करने से पहले इनमें से एक मुख्य कलाकार भगवान की प्रार्थना करता है प्रार्थना पूरी होते ही अन्य सारे कलाकार उठ खड़े होते हैं और इनका नृत्य प्रारंभ होता है धनगरी गजा अन मातला गा मेघराया पिताला चांद सुरव्या दोगान लागो, गांदूर्व्या दोघां ला सुंबरन मांडल गा सुरन चांद सुरव दोघाला ईश्वर पार्वतीला ईश्वर पार्वतीला नेश्वर पार्वतीला स्वामी देवाला ने खालती मान देशाला गावच्या मागाला न ढालगावच्या हद्दीला लगावच्या हद्दीला न नागधरी पालवाला नागधरी पालवाला नागधरी पालवान हुड्या डोंगराला हुड्या मांगराला डोंगराच्या बनाला आणि हिवराच्या बनाला गा भैया सुर बनाला मायासुराच्या मधाला मधाला न वारुळाच्या बेटाला वारुळाच्या बेटाला काम्याच निशाण काशीलिंग बिरप्पा तिथं होता सुरप्पा रूपाचा कुरळ्या केसाचा ना असा अवतार माझ्या भगवानाचा माझ्या भोव्या देवाचा हात धन रेगी अरे काय वर्णू गमनाचा गुण मावाना सांगू किती देवा तुला माझी मागणी कारंडीच्या मायाबाला सोन्याची दुपारती मोठ्याचा इंगुळ लव बांधाचा उद्या माझ्या देवाच्या आरतीला चंग्या ढोल आरतीला ऐकू गेला लव Terima kasih telah menonton! The am देवी देवताओं की संगीत में उपासना का एक और तरीका महाराष्ट्र में प्रचलित है जिसे गोंधर कहते हैं माँ अंबा देवी के उपासक डुक्कड़ के ताल पर माँ अंबा देवी का महिमा का वर्णन करते हैं महाराष्ट्र में डुक्कड़ को संबल के नाम से जाना जाता है मशाल की धीमी रोशनी में एक तारे के सूर में सुर मिलाकर माँ अम्बा देवी के गीत गाए जाते हैं इस कार्यक्रम को गोंधल और इसे प्रस्तुत करने वाले कलाकारों को गोंधले के नाम से जाना जाता है महाराष्ट्र के बहुत से परिवारों में शादी के तुरंत बाद नवपरिणितों की उपस्थिति में परंपरागत रूप से इस तरह के गोंधल आयोजित किए जाते हैं इस तरह के आयोजन से नव परिणित वर वधुओं को भविष्य सुखमय होता है ये विश्वासी इस प्रथा का आधार है तो आइए देखते हैं गोंधड़ गुंधरा ला लाव